देखो, सर्दियों में ना चाहते हुए भी हम बहुत सारे कैलोरी ले ही लेते हैं। और अभी तो क्रिसमस न्यू ईयर के मौके पे हमने बहुत सारे खाने को एंजॉय किया है। तो आज मैंने आपके लिए एक बहुत ही हेल्दी फीलिंग बट बहुत ही चटपटा सा प्रोटीन रिच सैलेड शेयर कर रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और खाने में ये उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट, जिसे आप अपने लंच या डिनर के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। तो जो हमने एक्स्ट्रा 1-2 kg वेट गेन किया है ना, वो आराम से आप शेड कर सकते हैं, वो भी बिना डाइट किए। तो होपफुली आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी है। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक और मज़ेदार रेसिपी के साथ मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।